I think ये expensive है. Just to change the scenario a bit, this is expensive, this is cheap. ओके एंड रीजन? इसका कलर अलग है. क्यों है वो मुझे नहीं पता. वाइट भी तो हो सकता है ना एक्सपेंसिव. मेरे हिसाब से नहीं है. That's my opinion. वो मेरा पर्सपेक्टिव है. आपको तो कुछ बोल भी नहीं सकते, मुझे डर लग रहा है. But I think yeah, this is expensive, this is cheap. लॉक कर दूं? फाइनल आंसर चेंज नहीं करना है. ठीक है, तो फरहाना आपका ये जवाब गलत है. इस बार ये वाला चीप है. तो ये वाइट क्यों है? इसमें मुझे लगा कुछ और डाला है. नहीं यार, ये चीजें मैं कभी खाती भी नहीं हूँ भाई. मैंने कभी खाई नहीं. टेस्ट लेके कैसे बताऊं? मसाला कैसा है? I think this is expensive. ओके, This is cheap. आर यू श्योर? 100%. एक बार सोच लो, अच्छे से देख लो. सोच लिया. नहीं करना है चेंज. मैंने क्या बोला था, मैं खुद भूल गई. ये expensive था, ये cheap था, है ना? या ये cheap. मैंने क्या बोला, मैं भूल गई. ओके. आपका फाइनल आंसर क्या है? ये expensive है, ये cheap है. ठीक है, तो फरहाना आपका ये जवाब भी एकदम सही है. यही वाला एक्सपेंसिव है यार. ये क्या है? प्रोटीन बार. इसमें क्या है ऊपर से? ड्राई फ्रूट्स. खा के देख लो. वही तो खाना ही तो नहीं चाहती मैं. नट्स वगैरह ही इससे है. मैं खुद को चैलेंज कर रही हूँ कि मुझे बिना खाए देखना है. आई थिंक दिस इज एक्सपेंसिव. दिस इज सम सॉर्ट ऑफ ड्राई फ्रूट्स ओवर. लेकिन हमने आपको कंफ्यूज करने के लिए भी तो रखा होगा ना, कि एक्सपेंसिव दिखाने के लिए. हाँ तो ठीक है, कंफ्यूजन में ही मैं बोल रही हूँ कि दिस इज एक्सपेंसिव एंड दिस इज चीप. ओके, चेंज करना है आंसर? नो. यार आपने मेरी एक बार भी नहीं सुनी है. एक बार सुन लो. चेंज करो. पूछ रही हूँ बस. और अगर फिर मैं हार गई फिर क्या करूँ? फिर तो देखो, अपने डिसीजन से अगर मैं हारूंगी ना मुझे कोई गम नहीं होगा, लेकिन किसी और के डिसीजन से अगर मैंने हारा तो मुझे बहुत बुरा लगेगा. तो अगर मैं हारती भी हूँ, लेकिन ये मेरा फैसला है कि ये एक्सपेंसिव है. ठीक है, तो फरहाना आपका ये जवाब भी एकदम सही है और आप जीत चुके हो ये सेगमेंट. थैंक यू. जैसे आपने हमारे दिल जीते हैं.